सिर्शक है उसका नाम है मग्रूर वस्ती कुछ हियों मैंने अपने दिल की बात आगे रख दी होटो पर ताला बंद कर मैंने चावी ही गुम कर दी नजरों में कहानी को कैद कर हकीकत है बताई आखों से सहर को मैंने रूबरू है कराया कि आखों से मैंने शहर को है रूबरू कराया हातों की गुफ्तगू को पता गलत है बताया कि हातों की गुफ्तगू को पता गलत है बताया यूँ हुआ है पर्दाफाश अपनों में अपनों का अपनी ही बस्ती में मैंने खुद को पत्तर है बनाया कि इस बस्ती ने मुझे अलग कर सड़क बनाया है कि इस बस्ती ने मुझे अलग कर सड़क बनाया है मैं उकड़ हाथ में सबके आती हूँ पत्तरी तो हूँ दरदर ठोकर खाती हूँ इस बस्ती ने मुझे सवालों के नगर में खड़ा कर दिया सबकी बड़ी बड़ी फर्माइशे हैं कि कैसे मैं फर्माइश पूरी करने वाला एक खिलोना हो जाओं मुझे आता नहीं कि मुझे आता नहीं ख्वाइशों को पूरा करना इसलिए खुद को मैंने बस्ती बना एक मामुली पत्तर समझा है इसलिए मैंने खुद को एक बस्ती बनाने वाला मामुली पत्तर समझा है मा पेड में डाली सी तुम किस्मत बाली हूँ जो तुम साथ देती हो मा धूप में छत सी तुम किस्मत बाली हूँ जो तुम मुझे च्छाओं देती हो रात में उजाला सी तुम किस्मत वाली हूँ जो तुम ख्वाब देती हो मा सवेरे में होसले सी तुम किसमत बाली हूँ जो तुम मुझे उडान देती हो मा की तुम एक साया हो मुझे दुआओं से भरा संदूख सुवाशाम देती हो और फिर भी मा और फिर भी खुदा जैसी फित्रत लेकर मा की सूरत में धर्ती पर पहचान लेती हो मा की सूरत में धर्ती पर पहचान लेती है जैसे हम जानते हैं कि मा तो अपने सब्दों में हमें बता देती हैं कि वो कित्ता प्यार करती है और कित्ता नहीं करती है तो पापा का प्यार कैसे हमें पता चलता है मा से शब्दों में बात होती है कौन कहता है कि पापा ऐसे ही होते है क्योंकि पापा के प्यार की बारिश तो खेल में ही बयान होती है अपने लिए अपने लिए अपने पीछे ही खड़ी हूं है कि अपने लिए अपने पीछे ही खड़ी हूं है सफर को कुछ पूरा ऐसे कर रही हूं है सफर को पूरा कुछ ऐसे कर रही हूं है ठैंक यू